नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेडिकल जानकारी में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों जेडेक्स कफ सिरप के बारे में, जो ड्राई कफ के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसको दोस्तों अब जो मार्केट कर रहा है वो डॉक्टर रेड्डी फार्मा कर रहा है, लेकिन जो पहले जो आता था वो कार्ड फार्मा जैसे कुछ कंपनी देखने को मिल जाती थी, लेकिन इसको मैन्युफैक्चरिंग करता है नेक्सपार फार्मा करता है, जो कई सारे ब्रांडेड कंपनियों का मैन्युफैक्चर होता है। ये दोस्तों एक एथिकल कफ सिरप आता है जिसका कीमत है 131 रुपये। 100 ml की कीमत ये देखने को आपको मिल जाती है। तो जानेंगे इस वीडियो में कि क्यों है इतना ये महंगा, क्या है इसमें ऐसा कुछ खास, उपयोग क्या होता है, साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, डोजेस क्या होना चाहिए। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जेडेक्स के नाम से आपको मेडिकल स्टोर में आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। दोस्तों ये एक शेड्यूल एच का ड्रग्स है जिसको यूज़ करने के लिए आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब की ज़रूरत होती है। ये एक ओटीसी प्रोडक्ट नहीं है। इसको यूज़ करने से पहले आपको डॉक्टर से प्रिस्क्राइब लेना पड़ेगा, तब जाके इसको यूज़ आप कर सकते हैं, या फिर फार्मासिस्ट के देखरेख में आप इसको आसानी से उपयोग में ला सकते हैं। ये सूखी खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोग होता है। साथ में जिन लोगों को एलर्जी है या फिर कफ वाली एलर्जी होती है, सूखी खांसी वाली एलर्जी होती है, तो उन कंडीशनों में भी इसका यूज़ किया जा सकता है। सबसे पहले जानते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो दोस्तों ये एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन आती है जिसमें 2 प्रकार से इंग्रेडिएंट डाले गए हैं, जिसमें होता है आपका डेक्स्ट्रोमेथोफेन जो होता है ड्राई कफ के लिए, यानी एक कफ सप्लीमेंट्स होता है जो माइंड के जो कफ रिस्पलेटर होता है उनको ब्लॉक करता है, जिससे खांसी में आराम हो जाता है। दूसरा मिलता है आपको इसमें क्लोराफेनामाइन मेलाइट होता है, जो एक एंटी एलर्जिक एंटी हिस्टामाइन ड्रग्स है, जो आपको एलर्जिक कंडीशन में उपयोग किया जा सकता है। इसके बारे में कई सारी वीडियोज़ में आपको बता चुका हूँ, क्लोराफेनामाइन के बारे में और डेक्स्ट्रोमेथोफेन के बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन पूरी तरीके से दे चुका हूँ। मोड ऑफ एक्शन की बात करते हैं तो जैसे मैंने आपको बताया है 2 इंग्रेडिएंट्स इसमें, डेक्स्ट्रोमेथोफेन जो आपकी कफ सिरप है, कफ सप्रेसेंट होता है ये, जो ड्राई कफ को रोकने के लिए बहुत उपयोगी होता है, और दूसरा है इसमें क्लोराफेनामाइन जो आपको एलर्जिक कंडीशन में रोकने के लिए उपयोग किया जा सकता है। उपयोग की बात करते हैं तो जैसे इन्होंने मेंशन भी कर रखा है फॉर ड्राई कफ, सूखी खांसी के लिए इसको बहुत ज़्यादा उपयोग कर सकते हैं। साथ में जिन लोगों को एलर्जी हो रही है, हे फीवर हो रहा है, नॉर्मली कोल्ड फ्लू हो रहा है, आपका आंखों में पानी आ रहा है, सर्दी जुकाम हो रहा है, खांसी के साथ साथ सर्दी भी हो रही है, जुकाम भी हो रहा है, नाक भी बह रही है, गले में खुजली हो रही है, खसखसाहट हो रही है, या फिर खराश हो जाती है, बहुत ज़्यादा सूखी खुजली हो जाती है, जो अभी मौसम हो रहा है, ठंड का मौसम हो रहा है, तो इस समय ये खांसी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। तो इस कंडीशन में जेडेक्स सिरप को बहुत ही ज़्यादा उपयोग किया जा सकता है। सामान्य तौर पर फ्लू हो रहा है या कोल्ड हो रहा है, रात को बहुत ज़्यादा खांसी उठती है, अचानक से दसके वाली खांसी हो रही है, या फिर डस्ट से एलर्जी हो रही है, धूप से एलर्जी हो रही है, तो उन कंडीशन में इसका यूज़ किया जा सकता है। और जो लोग स्मोकिंग वगैरह करते हैं, अगर उन लोगों को खांसी हो जाती है तो जेडेक्स का आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो जिन सिरप में ये दोनों इंग्रेडिएंट्स होंगे उस सिरप का आप आसानी से उपयोग भी ला सकते हैं। स्पेशली इसको सूखी खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोग किया जा रहा है, लेकिन इसके और भी सारे फ़ायदे होते हैं। कफ के लिए भी काफ़ी ज़्यादा उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एंटी एलर्जिक है और जो कफ के लिए रिमूव करने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा एक रिजल्ट देखने को मिल जाता है आपको। तो आप इस प्रकार से जेडेक्स सिरप का यूज़ कर सकते हैं। उपयोग करने का तरीका क्या होता है दोस्तों, एडल्ट का डोज होता है इसमें 5 to 10 ml तक इसको दिन में 2 से 3 बार दिया जा सकता है, और बच्चों में जो 12 साल से बच्चे हैं उनसे ऊपर तक इनको दिया जाता है। अगर आप छोटे बच्चों को देना चाहते हैं तो उनके वेट के हिसाब से, उनके एज के हिसाब से डोजेज़ होती है वो अप डाउन होती रहती है, तो इस हिसाब से इसका डोजेज़ दिया जा सकता है। साथ में आपको प्रिकॉशन ज़रूर रखना चाहिए। अगर आपको खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है तो गर्म पानी का सेवन करें, गर्म पानी से गले में थोड़ा गरारे करते रहें। ठंडा खाना बिल्कुल बंद कर दीजिए, जैसे चावल हो गया आपका, मूली हो गया, जिन चीज़ों से बॉडी में ठंडक पहुंचती है, दही हो गया, मट्ठा हो गया, तो उनको बिल्कुल भी यूज़ ना करें। ऐसा कोई फ़ायदा नहीं होगा, अगर आपको परहेज़ नहीं रखेंगे तो कोई आपको नुकसान ही उल्टा हो जाएगा। प्रिकॉशन की बात करते हैं तो डॉक्टर से सहायता से ही इसको यूज़ करना चाहिए। जब तक आपको डॉक्टर रिकमेंड करें तब तक ही इसको यूज़ करना चाहिए। ओवरडोज बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए।
और दोस्तों इसको अगर छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो एक बार डॉक्टर से, फार्मासिस्ट से कंसल्ट भी ज़रूर कर लीजिएगा। साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं तो कभी कभार क्या होता है, इससे थोड़ा बहुत नींद आनी शुरू हो जाती है, क्योंकि इसमें क्लोरोफेनामाइन होता है जो एंटी एलर्जिक होता है, जिससे सुस्ती थोड़ा बहुत आ सकती है। तो कोई भी अगर आप जैसे मशीनरी काम करते हैं, गाड़ी चलाते हैं, तो इस सिरप के बाद गाड़ी वगैरह ना चलाएं तो ही अच्छा होता है। गले में खसखसाहट या कभी कभी ज़्यादा खांसी भी इससे हो सकती है और स्किन रैशेस वगैरह देखने को मिल सकते हैं। अगर ऐसी कुछ प्रॉब्लम हो, कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले तो डॉक्टर से कंसल्ट करें, सिरप को बंद कर दीजिएगा। तो दोस्तों ये है कुछ जेडक्स सिरप के बारे में, पूरी तरीके से मैंने आपको अच्छे से जानकारी दिया है। अगर वीडियो में कोई डाउट रह गया हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। पर्सनल मैसेज के लिए इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। दोस्तों हमने एक नया चैनल क्रिएट किया है अंकुश तनवार ब्लॉग्स के नाम से, जिस पे हम आगे आपको ब्लॉग्स के बारे में बताएंगे या फिर ब्लॉग में आपको देने वाला हूँ उस पर। तो चलिए चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया है। तो मिलता है नए वीडियो में। ओके बाय, टाटा एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।